तो हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि देख सकते हैं हमारे पास ये वाली गाड़ी आ चुकी है रिपेयर होने के लिए। इसमें जो प्रॉब्लम है, बैकवर्ड चल रही है लेकिन फॉरवर्ड नहीं चल रही। तो इस कंडीशन में देखो क्या हो जाता है, कस्टमर क्या सोचता है, शॉपकीपर के पास ले जाता है और फिर वहाँ पे आके दिखाता है। तो इस कंडीशन में आपको कुछ नहीं करना, इसकी जो बैटरी है वो बीच में चली गई थी, मैं बैटरी चेंज करके लगाया। तो देख सकते हैं ऑन होती है गाड़ी। ये जो बैकवर्ड फॉरवर्ड का बटन देखो, जैसे कि मैं चला रहा हूँ, कभी जैसे पीछे वर्क कर रहा है लेकिन आगे वर्क नहीं कर रहा है। इस कंडीशन में ये होता है, हालांकि फ्यूचर में ये ख़राब हो जाता है। तो हमें इसे रिपेयर करना है फटाफट से। देखो इस स्विच को अगर आप मार्केट से लेना चाहो तो मार्केट से ले सकते हो, 30-40 रुपये की रेंज में मिल जाएगा। लेकिन मैं इसे खोल के रिपेयर करके दिखाने वाला हूँ आज इस वीडियो में। देखो इस टाइप से इसे खोल लेना है, जितने भी इसके दो पार्ट्स निकलेंगे इन्हें घिस देना है किसी पत्थर या टाइल वगैरह का। अब ऐसे ऐसे करके अच्छी तरीके से घिस लेना, क्योंकि इसमें कार्बन नहीं आता है, उससे और ख़राब हो जाता है। तो ये बढ़िया तरीके से घिस लेना है। ये आपको 2 से 3 मिनट करना है और 1-2 बूंद ऑयल की डाल देनी है। देखो मैंने बढ़िया करके, जैसे कि देख सकता हूँ, मैंने घिस लिया है खूब बढ़िया करके, बेहतरीन तरीके से। ठीक है, तो अब देखो ये कटर की आवाज़ बिल्कुल प्रॉपर तरीके से साइड कर लेना है, बंद कर देना है। देखो बढ़िया हो गया। ठीक है, अब हम इसे लगाएंगे जीप में। फटाफट से चलते हैं जीप की ओर, सॉरी बाइक की ओर। कार और सब में ही यही तकलीफ है, ये हो गया। तो अगर ज़्यादा तेज़ चलाते हैं दिन खोले तो इसकी बड़ी प्रॉब्लम आती है। मान लो देखो कि फिलहाल तो देखो अब इसको एक बार जीप में साइड में लगा के ट्राई करता हूँ कि कैसा चल रहा है कैसे नहीं। कार हो, बाइक हो, जीप हो, सब में यही है। ठीक है, आ गई। ये फटाफट से मैंने गाड़ी निकाल ली, बाइक को ऑन कर दी थोड़ी, फिर चलाते हैं। चलो मैं चलता हूँ, देखो देखो वो धीमा चलाता है ज़्यादा। एक मिनट चलो चलते हैं, थोड़ा और करेंगे। बढ़िया से चलाता है गाड़ी को। चलो देखो फटाफट से चलते हैं, और देखो क्या होता है।